दोस्तों, मैं अशोक गुप्ता पुनः एक वीडियो लेकर आपके पास आ रहा हूँ। आज के विषय है, क्या हमें वनस्पतियों, पेड़ पौधों, जानवरों पर दया करनी चाहिए कि नहीं। इस स्टेटमेंट का हमें अध्ययन करना है और हमें ये देखना है कि स्टेटमेंट के परिणाम क्या हैं और दुष्परिणाम क्या हैं। अगर हम देखें सामान्यतः तो हर व्यक्ति यही कहता है कि हमें दया करनी चाहिए, पेड़ पौधों पर दया करनी चाहिए, जानवर वनस्पति पर दया करनी चाहिए। अब विषय है कि दया कौन करता है। दया हमेशा सामर्थ्यवान करता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि हम पेड़ पौधे, जानवरों, इन सबसे ज़्यादा सामर्थ्यवान हैं। सामर्थ्यवान के परिणाम जब हमारे अंदर सामर्थ्यवान, शक्तिमान ये शब्द आने लगते हैं तो हमारे अंदर घमंड पैदा होने लगता है, दम्भ पैदा होने लगता है, अहम पैदा होने लगता है और ये हमें दुष्परिणाम ले जाते हैं। और इसका दुष्परिणाम आज नहीं, इतिहास भी देखता रहा है। हमेशा जो अत्याचार हुए हैं इसी के परिणाम में हुए हैं। जिसने अपने को शक्तिमान समझा है वो उसने अत्याचार किए। अब आते हैं मूल विषय पर। पेड़ पौधों पर, जानवरों पर हमें दया करनी चाहिए। तो इसका अर्थ ये होता है कि हम उनसे ज़्यादा सामर्थ्यवान और शक्तिमान। अगर आप देखें और विषय स्थिति में जाएं तो प्रकृति में जीवन दो प्रकार का है। एक तो वो जीवन है जो चल फिर सकता है, जो उड़ सकता है, जो रेंग सकता है, जो अपनी एक जगह से दूसरी जगह स्थिति बदल सकता है। उस जीवन को हम चर कह सकते हैं, चर कहते हैं। और दूसरा जीवन वो है जो पेड़ पौधे, वनस्पतियां हैं, जो अपनी एक जगह स्थिर खड़ी हुई, जो चल फिर नहीं सकती हैं, उसे अचर कहते हैं। और वैज्ञानिक तौर पर यह सिद्ध हो चुका है कि उनके अंदर भी जीवन है। तो अब जीवन दो प्रकार का हुआ, चर और अचर। अच्छा, अगर हम चर को देखें तो उसमें हम भी शामिल हैं, मनुष्य जाति भी शामिल है, जो चर है, जो चल फिर सकती है, एक जगह से दूसरी जगह जा सकती है, स्थान बदल सकती है। तो अगर हम देखें चर जीवन को भी फिर दोबारा परिभाषित करें तो दो जीवन पैदा होते हैं चर में। मनुष्य और मनुष्य के अलावा जो जीवन है, जो चल फिर सकता है, उड़ सकता है, पशु पक्षी हैं, जानवर हैं, मैमल्स हैं, रेप्टाइल्स हैं, कीड़े मकोड़े हैं। तो अब प्रकृति में जीवन तीन तरह का हो गया, मनुष्य और मनुष्य के अलावा वो जीवन जो चल फिर सकता है, जो चर में आता है, और एक वो जीवन जो चल फिर नहीं सकता, वो अचर है। अब विस्मयकारी रिजल्ट आते हैं जब आप इनकी संभावनाएं तलाशते हैं, जिसको हम परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन देखते हैं, करते हैं। मतलब हम ये देखते हैं कौन किसके बगैर नहीं रह सकता है। अगर प्रकृति में से देखा जाए, अगर हम अचर जीवन निकाल दें, वनस्पतियाँ निकाल दें, पेड़ पौधे निकाल दें, तो क्या मनुष्य, मानव जाति जिंदा रहेगी? नहीं। सीधा आंसर मिलता है। और दूसरा है, अगर हम प्रकृति में से मनुष्य के अलावा जितने चर जीवन हैं, जो चल फिर सकते हैं, उड़ सकते हैं, रेंग सकते हैं, स्थान बदल सकते हैं, उन्हें निकाल दें, तो क्या मनुष्य जाति जिंदा रहेगी? नहीं। और विस्मयकारी स्थिति निकलती है तब जब हम प्रकृति में से मनुष्य, मानव जाति को हटा दें, तब क्या दोनों जिंदा रहेंगे? वो जिंदा रहते हैं। तो इसका अर्थ ये हुआ कि हम उनकी दया पर निर्भर हैं, हम उनके ऊपर निर्भर हैं, वो हमारे ऊपर निर्भर नहीं है। तो हमें अपने को अगर जीवन रखना है, अस्तित्व रखना, मानव जाति को बनाए रखना है, तो हमें उनके सहभागी बनना, उनके साथ जीना है। उनके तरह हम एक दूसरे की सहायता करते हुए चले, जीवन चले। आपने देखा होगा पशु पक्षियों में भी, प्रकृति में आप देखिए, पीपल का पेड़ है, उसका जो बीज होता है, वो जब कौवा, एक ऐसी प्रजाति है उसे खा लेती है, जब वो उसमें से मर निकलता है तब वो पेड़ बनता है। तो एक दूसरे के पूरक होकर के बहुत वो चलते हैं, एक दूसरे के सहायक हैं। हमें भी उस प्रकृति में सहायक बनना है और हमारा मानव जाति का अस्तित्व बना रहेगा। अगर इसी तरह से हमने अपने को सर्वशक्तिमान मान लिया तो जो आज परिणाम आ रहे हैं, दुष्परिणाम आ रहे हैं, इतिहास जिसका गवाह है और आज भी इतिहास बनना है जो। तो अगर हम इसको संभाल लें, अपने आप को, अपने ऊपर दया करना सीख जाएं, तो प्रकृति पर ये जो हमारे स्टेटमेंट है, जो हमारे अंदर घमंड है, जो अहम है, जो दम है, वो सब निकल जाएगा और मनुष्य जाति बड़े आराम से, प्रेम के साथ एक दूसरे के साथ जी सकती है। साथियों, मेरा अनुरोध यही है कि इसको हम सोचें, कमेंट दें अपना, और आपको अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाला वीडियो नए दूसरे विषय पर जब आए तो आपको सीधा मिल सके।